घरगुती आरोग्यदायी टिप्स और ट्रिक्स इस यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम देखने जा रहे हैं सूखी खांसी के लिए कुछ घरेलू आजमाए हुए नुस्खे। उससे पहले आप यह वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखिए और हमारे घरगुती आरोग्यदायी टिप्स और ट्रिक्स इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सूखी खांसी बेहद खतरनाक होती है। खांसते खांसते पूरे पेट में और फसलियों में दर्द होने लगता है। खांसी वैसे तो जुकाम और फ्लू के साइड इफ़ेक्ट से होती है, लेकिन कई लोग मौसम के बदलने की वजह से इसकी गिरफ्त में आ जाते हैं। अगर आप लंबे समय से सूखी खांसी से परेशान हैं, तो यहाँ कुछ घरेलू नुस्खे बताए जा रहे हैं जिससे आपकी खांसी झट से गायब हो जाएगी। शहद। सूखी खांसी में शहद रामबाण इलाज है। यह न सिर्फ गले की खराश को दूर करता है, बल्कि गले के इन्फेक्शन को भी ठीक कर देता है। इसके लिए 2 चम्मच शहद को आधे गिलास गुनगुने पानी में मिलाएं और पिए। रोज़ाना इस तरीके को अपनाने से सूखी खांसी में आराम मिलेगा। इसके अलावा नियमित रूप से गर्म पानी में नमक मिलाकर गरारे करें। पीपल की गांठ। पीपल की गांठ को सूखी खांसी में लाभकारी माना गया है। यह एक आजमाया हुआ नुस्खा है जिससे सूखी खांसी को ठीक करने में मदद मिली है। इसके लिए एक पीपल की गांठ को पीस ले और उस पे 1 चम्मच शहद मिलाकर खा ले। रोज़ाना ऐसा ही करें। इसके कुछ ही दिनों में सूखी खांसी ठीक हो जाएगी। अदरक और नमक। अदरक से भी सूखी खांसी में आराम मिलता है। इसके लिए अदरक का एक टुकड़ा को कूटकर उसमें 1 चुटकी नमक मिला ले और दाढ़ के नीचे दबा दे। उसका रस धीरे धीरे मुंह के अंदर जाने दे। 5 मिनट तक उसे मुंह में ही रखे और फिर कुल्ला कर ले। हल्दी वाला दूध। हल्दी वाला दूध पीने से भी आराम मिलता है। इसके लिए 1 गिलास दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर रोज़ाना पिए। इसके अलावा भाप लेने से भी काफ़ी फ़ायदा मिलता है। काली मिर्च और शहद। काली मिर्च और शहद के मिश्रण से भी सूखी खांसी दूर होती है। 4-5 काली मिर्च पीसकर शहद में मिलाकर खा ले। हफ्ते में रोज़ाना ऐसा ही करें। कुछ ही दिनों में आराम नज़र आएगा। तो आशा है दोस्तों, आपको आज का वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करिए और हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।